देखो आज तुम्हें पता चलेगा कि मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं। अब देखो जब बारिश की आवाज निकालनी होती है तो वो ऐसे निकालते हैं। तो आया ना मजा। और जब हीरो विलन की हड्डियां तोड़ता है तो तब वो ऐसी करंची सब्जियों से साउंड निकालते हैं। नेक्स्ट, और जब घोड़ों के भागने की आवाज निकालनी होती है तब वो ऐसे नारियल को जमीन पे मार मार कर साउंड बनाते हैं। और जब मूवीज में ज़ोंबी किसी को काटता है तब पता है क्या करते हैं? तब वो टमाटर को ऐसे खाते हैं। बस अब वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दो।